अस्सलामुअलैकुम। तो भाई लोग क्या हाल चाल है। वी आर फाइनली बैक विद अनदर व्लॉग। तो यार आज हमारी यूनिवर्सिटी में है बोनफायर नाइट। मींस कि आपको पता ही होगा बोनफायर पे होता क्या है। तो यार वहाँ पे जाना, दोस्त ने कहा नहीं यार आपने जाना। तो फिर यार अब दोस्त की वजह से जाना तो पड़ेगा, लेकिन कोई नहीं। खैर कपड़े वगैरह अपने मैंने निकाले हुए हैं, ये देखें आप। ये आपके भाई ने ब्राउन सूट पहनना है, इसके साथ ये वाइट चादर लेंगे और इसके अलावा एक वॉस्कट है वो पहनेंगे, शूज़ पहनेंगे, मतलब पूरा रेडी शेडी होके जाएंगे भाई। कोई मरा मोटी थोड़ी है, यूनिवर्सिटी के अंदर बोनफायर जाना तो पड़ेगा। तो भी बस ठंडे पानी के साथ बस नहाना पड़ेगा यार। ठंडे पानी से आपको पता नहीं नहाया जाता, ये ना सर्दी लग जाए, लेकिन अब जाना भी ज़रूरी है। ये जो मेन बात है वो ज़रूरी है। तो इसके लिए फिर कुछ करते हैं यार, ठंडे पानी से अब नहा तो लेते हैं। वो दोस्त कह रहा है मैं अभी थोड़ी देर तक आता हूँ, फिर निकलते हैं। वो भी रेडी शेडी हो रहा है, तो फिर बाकी तो ज़रा रेडी शेडी हो जाए ना, तो फिर मिलते हैं आपको वहाँ जाकर। तो यार बाकी आपका भाई नहा धोकर रेडी शेडी हो गया है, कपड़े वगैरह पहन लिए, स्वेटर भी पहन लिए, देख सकते हैं आप। मैचिंग पूरे कपड़े पहनने यार हमने, सर्दी बहुत लग रही है, अभी ठंडे पानी से नहाया हूँ, ये देखें आप। बाकी ये शूज़ भी हमने ब्राउन कलर के पहनने हैं मैचिंग करके, और ये चादर है ये भी लेंगे ऊपर इसके ऊपर। तो बाकी ये भी अजान हुई है, तो सबसे पहले नमाज़ पढ़ के आते हैं। नमाज इज़ टू इम्पोर्टेंट, तो नमाज़ पढ़ के फिर मैं जाऊँगा यार। नमाज सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए मैं पहले नमाज़ पढ़ूँगा, फिर जाएंगे हम बोनफायर पर। तो मिलते हैं फिर आपको वहाँ जाकर। यार बाकी हम आ गए यूनिवर्सिटी के अंदर, बोनफायर स्टार्ट है। काफ़ी सीन है यार, खाने पीने का भी यहाँ काफ़ी सीन है। ये देख सकते हैं आप, वो सामने खाने पीने के टेबल लगे हुए हैं। ये कुछ स्टूडेंट्स पिक्चर वगैरह ले रहे हैं, तो सीन तो काफ़ी, मैं भी आपको दिखाता हूँ। काफ़ी माहौल बनाया हुआ उन्होंने, ये देखें आप। ये टिके शिके लाके हैं। Oh my goodness! Sí, cuidado. Titima la cara. Corre, corre. लास्ट पर हाल देखें आप हैं। ब्लॉग चल रहे? हाँ हाँ। सूप भी उत्थे ते मंचूरियन भी उत्थे ही है।